नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल देसी नुस्खे में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का टॉपिक है नींबू की चाय। आज हम आपको बताएंगे नींबू की चाय के क्या फ़ायदे होते हैं और इसे कैसे बनाते हैं और इसके सेवन से आप किन किन रोगों से मुक्त हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल देसी नुस्खे सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे नुस्खे और ऐसे टिप्स लेकर आते रहते हैं जो आपकी लाइफ को मदद में आपकी लाइफ को अच्छा बनाने में बहुत ही मददगार होते हैं। तो दोस्तों, हमारा चैनल देसी नुस्खे तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें। हम बताते हैं पहले आपको नींबू की चाय के फ़ायदे। नींबू की चाय पीने वाले लोग कभी मोटापे के शिकार नहीं होते हैं। अगर कोई व्यक्ति मोटा है और पतला होना चाहता है तो प्रतिदिन नींबू की चाय का सेवन करे। अगर किसी को जुकाम है, बहुत कफ है, खांसी आती है तो वह नींबू चाय का सेवन जरूर करे। अगर किसी को मुंह की कोई बीमारी है तो मुंह में बदबू आती है तो भी यह नींबू की चाय का सेवन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के बुखार में नींबू का बेहद फायदेमंद होता है। आप इसका सेवन जरूर करें। अब आपको हम बताते हैं नींबू की चाय को कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले एक गिलास में पानी लें। अब इसे पेंदे में अब इसे पेंदे में डाल लें और थोड़ी देर के लिए उबाल लें। मोटापे से परेशान व्यक्ति एक चुटकी दालचीनी मिलाकर पिएं। अब इसमें थोड़ा मात्रा में चाय पत्ती डालें और थोड़ा सा उबालें। आप चाहें तो इसमें एक दो लौंग, इलायची और दो तीन तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक व्यक्ति के हिसाब से आधा नींबू का रस डालें और एक कप या गिलास में छान लें और लो, अब आपकी चाय तैयार हो गई। इसमें मीठे के लिए शहद डालकर इसे मज़ा लेकर पीजिए। अगर शहद ना उपलब्ध हो तो आप फीका भी पी सकते हैं। ध्यान रखें, नींबू की चाय में दूध ना डालें। और एक बात और मैं बता दूं सावधानी के लिए, जिन लोगों को अल्सर की बीमारी है वो नींबू की चाय का सेवन ना करें। तो दोस्तों, आपने जाना नींबू की चाय के फ़ायदे के बारे में और यह नींबू की चाय कैसे बनती है। तो आशा करता हूँ आपको हमारा यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं फिर से, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल देसी नुस्खे तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे नुस्खे और ऐसे टिप्स लेकर आते रहते हैं जो आपके जीवन को सरल और सुखमय बनाने में बहुत ही कारगर होते हैं। तो दोस्तों, आप हमारा चैनल तुरंत सब्सक्राइब कर ले। नमस्कार।